हेलो दोस्तों, नमस्कार। लालू पटेल ब्लॉग में आपका स्वागत है। दोस्तों तबीयत खराब हो रही है मेरी। सर्दी जुकाम हो रहा है बहुत जोर का। तो यहाँ धूप में लेटे हैं। दवाई मंगाई है मैंने, खांसी भी चल रही है जोर की। सर्दी सर्दी बहुत लपक के हो रही है। आपको दिखाते हैं खांसी की दवाई। ये दवाई है दोस्तों खांसी का। ये बहुत अच्छा दवाई है। ये देखिए, ये इसका नाम है। ये देखिए, ये खत्म। इस दवाई को एक ढक्कन दिन में 3 बार लेना है तो बहुत फ़ायदा होता है। और हुआ है मुझे, जो आज मैंने और मंगाई है इसको। बहुत अच्छी दवाई है ये दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, पक्षी का पानी रखते ही पक्षी कितने आ गए। छोटे छोटे चिड़िया उन कितने आ गए पानी पीने। ये देखिए, ये देखिए 3-4 आ गए हैं पानी पीने। पानी पीते पीते नहाने लग रही है।